कितने बकरे हैं आपके पास, कितनी बकरियां हैं, क्या खासियत है इनकी और कितना कमा लिया अब तक आपने कि सनाटा गाड़ी ले ली? सर ये मुझे काम होगा 2.5 साल से मैं ये काम कर रहा हूँ। मैंने अपनी सन्नाटा ले लिया है, 15 प्रो मैक्स ले लिया मैंने, ये राडो घड़ी ये मैंने अपना खुद ही मैंने लिया। मेरे पास सेविंग थी 20,000 रुपये बस। मैं 20,000 का बकरा लेके आया, मैंने उसको अपने कमरे में रखा, घर लेके आया, घर वालों ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, इसका क्या करेगा अब तू, क्या कहते थे, नल्ला है, फारिग है। फारग है, इसका क्या करना तूने, फिर पैसे बर्बाद करने के लिए लिया आया। ये अभी 20 दिन का है और ये भी वो है टेडी नस्ल है ये मेरी।